मिलवाते हैं आपको होला बर्ड से। पहली बार नाम सुना होगा, लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है वो है ये। इसके ब्रांड का नाम है होला। ये एक विसल बर्ड है और ये पानी से बचने वाली सीटी है। काफी इंटरेस्टिंग चीज है। यहाँ से आपको पानी डालना है इसके सिर पे, और इसकी जो टेल है यहाँ से आपको ये सीटी बजानी है। जितना लेवल का पानी डालोगे, यानी कि जितना ml आप पानी डालोगे, उतनी आवाज अलग तरीके से आएगी। यानी कि 10 ml अलग आवाज, 15 ml अलग आवाज, 20 ml अलग आवाज। अच्छी चीज ये है, इसके अंदर जब आप पानी निकाल दोगे और यहाँ से सीटी बजाओगे तो ये ओरिजिनल बर्ड वाली आवाजें निकालेगी। बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। जब आप इसको यूज करोगे तो ये एक तरीके से मैजिक का काम करेगी। आप सच्ची में हैरान हो जाओगे कि ये इतना अच्छा काम कैसे करती है। Amazon का मैं नीचे लिंक डाल दूंगा कमेंट बॉक्स में, वहां से खरीद सकते हो। खरीदना वही जो होला ब्रांड की हो, अदरवाइज जो मैंने दूसरी यूज की है उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, बट ये बिल्कुल सक्सेसफुली काम करती है। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।